हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में आपको PAM8403 ऑडियो एम्पलीफायर की साउंड ड्रॉपिंग प्रॉब्लम के हवाले से बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम क्यों आती है और इसका क्या सोल्यूशन है। सो विदाउट एनी फर्दर अडू लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इस ऑडियो एम्पलीफायर को जो पावर सप्लाई दी हुई है वो मैंने अपने लैपटॉप के ज़रिए दी हुई है, जिसकी वजह से इस ऑडियो एम्पलीफायर को जो करंट है वो प्रॉपर नहीं मिल रहा और ये जो है साउंड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम कर रहा है। इसमें आवाज़ में खड़खड़ सी आ रही है। ठीक है, यहाँ पर अगर मैं आपको अभी इसका साउंड सुनाऊं तो ये जो साउंड है ये एक क्लियर साउंड नहीं है। ज़्यादा वॉइस इंक्रीज़ करने पे ये साउंड ड्रॉप होने लगती है। ऐसा क्यों होता है, सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ। ऐसा होने की रीज़न ये है कि जो इसको डीसी सप्लाई मिल रही है वो फ़िल्टर होके नहीं मिल रही। ठीक है, अगर मैं इसको अभी अपने मोबाइल फ़ोन के चार्जर के ज़रिए सप्लाई दूंगा तो ये ऑडियो एम्पलीफायर प्रॉपर काम करेगा। लेकिन अगर हमने इसको लैपटॉप के ज़रिए सप्लाई देनी है और हम इससे बिल्कुल प्रॉपर आउटपुट चाहते हैं तो इसका सोल्यूशन ये है कि आपने इसके साथ एक कैपेसिटर को यूज़ करना है। मेरे पास यहाँ पर एक कैपेसिटर है 35 वोल्ट 6800 UF का। आप यहाँ पर कोई भी 25 वोल्ट 1000 UF का कैपेसिटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर इस ऑडियो एम्पलीफायर के साथ इस कैपेसिटर को अटैच करूँ तो इसकी साउंड क्वालिटी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं अब आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ कि किस तरह से ये कैपेसिटर काम करता है और इसकी ये जो साउंड क्वालिटी है उसको ठीक कर देता है। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको कंप्लीट डिटेल के साथ समझ आ गई होगी कि इस ऑडियो एम्पलीफायर में ये प्रॉब्लम क्यों आती है और इसका क्या सोल्यूशन है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी तमाम न्यू आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।